My dear friends, welcome to my channel Tutu Today we will learn birds name यानी पक्षियों के नाम. Come let us start the video. Penguin. Penguin यानी penguin. Quail. Quail यानी बटेर. Hen. Hen यानी मुर्गी. Cock. Cock यानी मुर्गा. Dove. Dove यानी फाख्ता. मैको. मैको यानी हीरामन तोता. कैनरी. कैनरी यानी पीठ चटकी. वीवर बर्ड. वीवर बर्ड यानी बुनकर पक्षी. वैगटेल. वैगटेल यानी खंजन. हॉक. हॉक यानी बाज. हॉर्नबिल. हॉर्नबिल यानी धनेश. ब्लू जे. ब्लू जे यानी नीलकंठ. लार्क. लार्क यानी भारद्वाज पक्षी. रॉबिन. रॉबिन यानी लाल पक्षी. नाइटेंगल. नाइटेंगल यानी बुलबुल. स्टारलिंग. स्टारलिंग यानी मैना. टर्की. टर्की यानी पेरू पक्षी. हॉटजिन. हॉटजिन यानी हॉटजिन. बर्बट. बर्बट यानी गुच्छेदार चिड़िया. पॉवेट. पॉवेट यानी टीठड़ी. Thanks for watching. Like, share and subscribe.